मेरा नाम सुशांत है और मैं क्या है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हूँ। मेरा ये पूरा सर्वाइकल दर्द हो रहा है और मैंने डॉक्टरों को भी दिखाया, एमआरआई तक करवा चुकी, लेकिन ये दर्द का आराम नहीं मिल पा रहा। दवाई खा खा के मैं थक गया हूँ, लेकिन ये पूरी दवाई यहाँ तक मतलब पूरा असर ऐसा करंट जैसा चलता है इस हाथों पे, और गर्दन मेरी ऐसी नहीं मुड़ पा रही अच्छे से। तो मैंने गूगल पे सर्च करके आपके यहाँ आया हूँ कि आराम मिल जाए मेरे को थोड़ा। ये आपको कितने समय से प्रॉब्लम है? सर इसको मेरे को हो गया करीबन 6 महीने से ज़्यादा हो गया। किसी डॉक्टर ने आपको नहीं बोला कि फिजियोथेरेपी कराओ? डॉक्टर ने दवाई दी थी और बोला था कि एक्सरसाइज सीखो, पर फिजियोथेरेपी का नहीं बताया। लेकिन फिर मैंने गूगल पे देखा। मैं अभी आपका आज एक पहला सेशन ले रहा हूँ, इसमें आपको कितना फ्री लगता है आप मुझे बताइएगा, है ना? जी जी। और फिर आगे की जरूरत पड़ेगी 1-2 सेशन और आप लेना। ठीक सर। लगी रिक्वायरमेंट को। लेकिन मैं बहुत दर्द से बहुत परेशान हूँ सर। अभी आपको मैं एक ही विजिट में बहुत अच्छा आराम देता हूँ, आपको अच्छा लगेगा। आप आगे से खुद ही थोड़ा फिजियोथेरेपी कराओ। गर्दन सीधी करो, पूरा रिलैक्स रखना, ढीला। सांस लीजिए अंदर, गहरी सांस, गहरी सांस। मैं आपका कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट कर रहा हूँ थोड़ा सा, जिस जो नर्व कंप्रेस हो रही है। गहरी सांस, इस तरफ लीजिए थोड़ा, और लीजिए सांस अंदर लीजिए, खींचिए, डीप ब्रीथ, गहरी सांस को अंदर छोड़िए, छोड़िए, छोड़िए। कुछ आवाज़ आई थोड़ी अंदर? बहुत ज़्यादा। ये हल्का सा आपका जो नर्व कंप्रेस हो रहा था ना, उसको थोड़ा सा एडजस्ट किया है मैंने, इससे आपको भी बहुत हल्का लगेगा थोड़ी देर बाद। इसको ऐसे करिएगा थोड़ा, सांस लीजिए अंदर, लीजिए, छोड़िए सांस, अंदर सांस लो, छोड़ो, इसको ढीला रखो, खड़े होइए 2 मिनट के लिए, सांस लो अंदर आप। आवाज़ भी आ रही सर बजने की। से आपके जॉइंट्स जो है ना, हल्का सा एक अलाइनमेंट बिगड़ जाता है शरीर का। जी जी। तो उसका एडजस्टमेंट होना बहुत ज़रूरी है, और ये नर्व कंप्रेशन ये जो आ रहा है, ये हाँ। भी उसी की वजह से आ रहा है। सांस लीजिए अंदर, ज़रूरी नहीं है कि हर जॉइंट में आवाज़ आए। जी जी सर। जिसमें ज़रूरत होती है उसमें आता है, जिसमें कुछ एडजस्ट होना है उसमें थोड़ी आवाज़ आएगी, बाकी नहीं आएगी। बैठिए। अब मैं कुछ आपको बेसिक एक्सरसाइज बता रहा हूँ जो कि आप रूटीन में घर पे रोज करेंगे, है ना? अभी गर्दन सर मेरी गर्दन अब मुड़ने लगी इस तरफ। थोड़ा सा घुमा के अच्छे से देखो। नहीं अभी हो रहा है, पहले इतनी भी नहीं मुड़ रही थी। अभी अच्छे से घूम, यहाँ तक हो रही थी मेरी, ऐसी नहीं हो रही थी। उस तरफ घुमाइए। इधर भी हो रही, लेकिन थोड़ा दर्द है बस बना हुआ है यहाँ पे। गर्दन फ्री तो हुई, गर्दन थोड़ी फ्री हुई, ये बात तो है।